डीवीडी रोम के अंदर कैसे एसएसडी को लगा सकेंगे, तो इससे आपकी स्पीड लैपटॉप की बहुत ज़्यादा बढ़िएगी। और बहुत पुराना मॉडल का लैपटॉप है और बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। ड्राइवर डाल के ये इसकी जो साइड वाली जो है इसके प्रोसेसेस वगैरह होंगे, तो किसी प्लेस हो गई है आपकी फास्ट हो गया क्योंकि इसकी स्पीड। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है मुबीन हैदर और आप देख रहे हैं टिप्स फॉर ऑल। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास प्रो बुक या एचपी का कोई भी लैपटॉप है, और मैं स्पेसिफिक मॉडल आपको बता देता हूँ मैं किस पे करूँ। प्रो बुक 6460B लैपटॉप है अगर आपके पास, तो आप उसके अंदर सीडी रोम या डीवीडी रोम के अंदर कैसे एसएसडी को लगा सकते हैं, आपको ये फायदा होगा। या एट अ टाइम पे आप दोनों यूज़ कर सकते हैं, हार्ड ड्राइव भी यूज़ कर सकते हैं और एसएसडी भी यूज़ कर सकते हैं। विंडोज आप इंस्टॉल करेंगे एसएसडी में करेंगे, तो इससे आपकी स्पीड लैपटॉप की बहुत ज़्यादा बढ़िएगी। और बहुत पुराना मॉडल का लैपटॉप है और बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। तो उसके लिए एक चीज़ आती है जिसको कहते हैं कैडी। इस कैडी के अंदर हमारी एसएसडी लगेगी और ये हम सीडी रोम को निकाल के उसकी जगह पे ये लगाएंगे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एसएसडी। ये देख लीजिए आप, एसएसडी हमारे पास 128 GB की। तो पहले आपने क्या करना है, इसको खोल लेना है। अगर ये ज़्यादा हार्ड हो रहा है तो आप स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आप निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ पे स्क्रू दिया हुआ, इसको आप खोलेंगे। पहले ओपन कर लिया इसको, तो ये पूरा बाहर नहीं आएगा। ओपन करना, ओपन करने के बाद आपने ये यहाँ पे ये लॉकिंग दी गई है सीडी रोम की, इसको आपने यहाँ से इसके अंदर स्क्रू ड्राइवर डाल के इसको प्रेस करना है। ये आप यहाँ से इसको प्रेस करेंगे तो ये वहाँ से बाहर आ जाएगा। ये बाहर आ गया। अब आपने इसके अंदर से ये इसकी पट्टी निकाल लेनी है। सबसे पहले ये इसकी जो साइड वाली जो है सीडी डीवीडी जहाँ से जाती है, इसको निकालने के लिए आप जोर से यहाँ से प्रेस करेंगे, इसको खींचें। ये देखिए खींचेंगे तो ये निकल आएगी इसमें से। अब ये ले लेंगे हम कैडी, इसके ऊपर जो भी रैपिंग वगैरह हुई हुई आप उसको निकाल लें। इसके ऊपर रैपिंग हुई हुई थी, सारी रैपिंग निकाल दी मैंने। और आप अगर चाहते हैं तो इसको इसके अंदर प्लेस करके भी आप इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे। उससे क्या होगा, आपकी स्पीड थोड़ी कम हो जाएगी। तो अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए तो इसके लिए आप हार्ड ड्राइव की जगह पे, जो इसकी प्रॉपर जगह है जहाँ पे हार्ड ड्राइव लगती है, वहाँ पे आप एसएसडी को लगा देंगे यहाँ पे। क्योंकि इस एसएसडी के अंदर ही आपने विंडो इंस्टॉल करनी है और जो भी इसके प्रोसेसेस वगैरह होंगे, इसकी कैलकुलेशंस होगी, प्रोसेस होंगे, वो सब कुछ एसएसडी के अंदर ही होगा। विंडो भी इसी में इंस्टॉल करेंगे। तो इससे आपके लैपटॉप की स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। और आप हार्ड ड्राइव के अंदर ज़्यादातर अपने डेटा सेव करते हैं, तो आप इसको इसके अंदर प्लेस कर देंगे। तो हार्ड ड्राइव को ऐसे निकाल लेंगे, आप टेप खोलेंगे, उसको पीछे को प्रेस करेंगे। पीछे को प्रेस किया, ये बाहर आ गई। इसकी सफाई कर लेंगे। ये हार्ड ड्राइव की सफाई कर दी मैंने, बिल्कुल क्लीन कर दिया। आप भी इसको क्लीन कर दिएगा और इसके अंदर अच्छी तरह ब्रश मार दें। जो न्यू एसएसडी आपके पास है तो वो इसके अंदर लगा देंगे हम। वो हम उल्टी लगाएंगे ऐसे, देखें। और इसके अंदर जगह दी हुई है, ये देखिए। ये इसके नीचे अगर कोई जगह नहीं है, यहाँ पे थोड़ी इसको ऊंचा करना है हमने ताकि ये अंदर ना गिरिए। तो इसके लिए नीचे ये पैकिंग लगाई हुई मैंने। इसको ऐसे आप यहाँ रखेंगे, उसको प्रेस कर देंगे। ये देखें तो प्लेस हो गई है आपकी। अब इसके बाद ये जो हार्ड ड्राइव यहाँ से हमने निकाली है, इसको हम इसके अंदर प्लेस करना सिखा रहे हैं आपको। ये कैडी की ये वाली जगह जो है, इसके अंदर ये चीज़ आपने प्लेस करनी है। मेक श्योर कर लेंगे अच्छी तरह इसके कॉन्टैक्ट्स हो गए, तो किसी चीज़ की मदद से आप इसके अंदर दबा दें इसको। और ये फिक्स करने के लिए आप यहाँ पे स्क्रू दिए हैं, ये जगह दी गई है। ये आपको कैडी जो आप लेंगे, इस कैडी के साथ ही आपको स्क्रू मिलेंगे। ये कैडी आपको आराम से किसी भी ई कॉमर्स स्टोर पे आराम से आपको मिल जाएगी। अमेज़ॉन पे मिल जाएगी, पाकिस्तान में अगर हैं तो किसी भी लोकल स्टोर पे मिल जाएगी, दराज पे भी मिल जाएगी। और ये ज़्यादा महंगी भी नहीं है, तकरीबन आपको 300 रुपये तक की मिलेगी पाकिस्तानी रुपीज़ में। और इंडिया में ये सस्ती होगी, ये ले लेंगे। हार्ड ड्राइव के अंदर बिल्कुल फिक्स हो गई है, स्क्रू लगा लिए। अब इसके बाद हमने इसको उसके अंदर प्लेस करना है। तो इसको प्लेस करने का तरीका ये, जैसे आपने इसको पहले उस वाली को निकाला था, उस वाली को वैसे आपने इसके अंदर डालना। तो आप पहले वाली को हम रख के देख लेते हैं हमने कैसे निकाला था। जी ये देखना आप, ऐसे आपने पहले जो आपने निकाली है उसके ऊपर रख के देखना। ये दोनों, इसके दोनों के पोर्ट ये रहे। अब ये इसका पोर्ट जाके इसमें लग जाएगा। तो एक और चीज़, जो आपने इसके सीडी रोम के अंदर से जो चीज़ निकाली है, आपने इसके अंदर के ऊपर डीवीडी रोम लिखा हुआ है, ये इसकी अपनी केसिंग है लैपटॉप की, या आप इसके ऊपर लगा लेंगे तो आपका लैपटॉप ज़्यादा बेहतर दिखेगा। ये इसमें 3 जगहें दी हुई हैं, इसको इसके अंदर डालना होता है।
देखें ये ऐसे प्लेस होगी और ये यहाँ पे ऐसे प्लेस होगी और यहाँ पे ऐसे प्लेस होगी। मैं आपको बिल्कुल डिटेल में समझा रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल समझ में आ जाए। ये देख लें आप, इसके अंदर ये चीज़ लूज़ है, जो मेरे लैपटॉप की ये स्ट्रिप है जो CD रोम में से निकली है वो लूज़ है। तो इसको मैं अभी टेप के साथ लगाऊंगा। ये देख सकते हैं आप, ये मैंने बिल्कुल ये वाली टेप ले ली है, पेपर टेप जो कहलाती है, और उसको मैंने इधर अच्छी तरह लगा दी है, तरफ भी लगा दी है। ये देखें काफ़ी पक्का हो गया, निकल नहीं रहा अभी, बिल्कुल पक्का हो गया। तो अभी हम इसको इसके अंदर लगाएंगे। तो उसकी ये जो चीज़ है ये यहाँ पे आगे लगेगी ये, तो उसको इस हिसाब से इसमें से डाल लें आप CD रोम को। और इसके अंदर हार्ड ड्राइव लगी हुई है और ये हमारे यहाँ पे SSD लगी हुई है जिसमें आपको दिखाते हैं। और उसको इसके अंदर प्रेस करेंगे और इसका ये स्क्रू बंद नहीं होगा क्योंकि ये जो मैंने इसके अंदर कैडी लगाई है, कैडी के अंदर ये ऑप्शन नहीं है, खाली CD रोम के अंदर ऑप्शन है। और ये जब ऑप्शन ही नहीं है तो ये स्क्रू किस में जाके फिक्स होगा, इसलिए ये स्क्रू नहीं लग रहा इसका, ये ऐसे ही रहेगा। और इसको आपने बस ऐसे अंदर जाके इसको प्रेस कर देना, ये बाहर नहीं आएगी, बस फिक्स हो गई। के बाद आप इसका कवर लगा दें और न्यू विंडो इंस्टॉल कर लें। अब मैं ये चेक करता हूँ कि हार्ड ड्राइव के थ्रू इसकी विंडो रन होती है कि नहीं होती। और अगर आपको विंडो पढ़नी नहीं आती, विंडो 10 वगैरह, तो आप इसके लिए मुझे कमेंट में बता सकते हैं, तो इसके लिए ऊपर भी मैं न्यू वीडियो बनाता हूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दें। इस टॉपिक के ऊपर मैंने देखा है, रिसर्च किया, कोई वीडियो नहीं है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दिएगा। अल्लाह हाफिज़। जी तो अभी आप देख सकते हैं मैंने लैपटॉप ऑन कर दिया है और अभी विंडोज़ इंस्टॉल नहीं की SSD के अंदर, वही HSD के अंदर जो पुरानी विंडो है उसी के ऊपर रन कर रहा है। तो अगर आप इसी पुरानी HSD को भी अगर आपने CD रोम की जगह पे प्लेस किया हुआ है तब भी आपका कंप्यूटर इजीली रन कर जाएगा। ये देखिए। और जब भी आप टाइम मिले तो आप SSD के अंदर विंडो कर दें और इससे स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी आपकी लैपटॉप की। अभी भी काफ़ी फ़र्क पड़ गया, ये देखें आप। हालाँकि ये विंडो है, इसके जो भी प्रोसेस हो रहे हैं वो इसके HSD के अंदर हो रहे हैं, लेकिन फिर भी देखें फास्ट हो गया क्योंकि इसकी स्पीड मेमोरी भर गई है और SSD लग चुकी है इसकी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।